नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं राजस्थान हाई कोर्ट ग्रुप डी एग्ज़ाम 2022 के बारे में। इनके एग्ज़ाम फॉर्म भरे गए थे 2018 में, लेकिन अभी तक इसका कोई भी एग्ज़ाम नहीं हुआ है। और कहा जा रहा है कि भर्ती कहाँ गई और क्यों अभी तक एग्ज़ाम नहीं हो रहा है। पूरे 3 साल हो गए हैं इस एग्ज़ाम भर्ती को पूरे भरे हुए, फॉर्म भरे हुए, और अब इसका एक नोटिफिकेशन जारी होने वाला है जिसमें आपको एग्ज़ाम के थ्रू, पद के थ्रू, और एग्ज़ाम डेट कब तक होने वाली है, कब तक इसको समाप्त कर दिया जाएगा, पूरे पदों को भर्ती कर लिया जाएगा, ये एग्ज़ाम डेट बताने वाले हैं आप आज इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बात करते हैं एक्सपेक्टेड एग्ज़ाम डेट क्या रहने वाली है, तो बिल्कुल आपको बताते हैं एग्ज़ाम डेट क्या रहने वाले हैं इस एग्ज़ाम की। राजस्थान हाई कोर्ट ग्रुप डी एग्ज़ाम 2022 में इसको करवाने वाले हैं और ये होने वाली है आपके जून तक, जून के लास्ट या जुलाई के फर्स्ट वीक में इसका एग्ज़ाम करवा लिया जाएगा। और इस भर्ती में पदों की संख्या में भी बढ़ोतरी करने वाले हैं, तो पदों की संख्या में भी बढ़ोतरी करने वाले हैं क्योंकि इस एग्ज़ाम में बहुत सारी देरी हो गई है और इसके अंतराल में बहुत सारी वैकेंसीज खाली हो गई हैं। तो इसमें एग्ज़ाम को करवाने के लिए जो बोर्ड ने जो भी कहा है उसको हम आपको रूबरू करवाएंगे अगले नेक्स्ट वीडियो में, और आपको एक्सपेक्टेड क्या कंफर्म डेट बताने वाले हैं इस एग्ज़ाम की। अभी तो हम एक्सपेक्टेड डेट के हिसाब से चल रहे हैं, जून के लास्ट में या जुलाई के फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम होने वाला है। ठीक है, पूरे 3 साल हो गए हैं एग्ज़ाम फॉर्म भरे हुए, अभी तक कोई एग्ज़ाम की नोटिफिकेशन या एग्ज़ाम का कोई अपडेट सामने नहीं आया है, लेकिन जल्द ही जारी होने वाला है इसका एग्ज़ाम। और अब ये इस 2022 में ये भर्ती पूरी होने वाली है। जिसको भी वीडियो अच्छा लगा है लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।